welcome to my channel Waterfall Guruji. Guys, thank you so much for subscribing to my channel. And जिन लोगों ने subscribe नहीं करा guys, do subscribe to my channel. So guys, people were asking me underseat for a long time. आज मैं underseat क्योंकि मैं अपनी भी थोड़ा सा स्टडी कर रहा था, थोड़ी नॉलेज गेन कर रहा था कि क्या underseat एक एक्सपीरियंस भी मेनली गेन कर रहा था कि क्या अंडरसीट एक पावरफुल पंच क्रिएट कर सकता है गाड़ी में या नहीं. सो गाइस मैंने कम से कम इस रेंज में 8 से 10 अंडरसीट सुने. आई वॉज नॉट कन्विंस्ड विद एनी ऑफ देम. मैं सच बताऊंगा, मैं क्योंकि मैंने अपनी गाड़ी में एक हैवी सब वूफर लगाया हुआ है. सो वो चीज ये पूरी नहीं कर सकता. आई कैन इनिशियली मैं आपको ये बताना चाहता हूँ, इट वोंट गोइंग ये या कोई भी आपका अंडरसीट जो है वो नहीं कर सकता. एक अच्छे बेस पंच, अगर हैवी बेस पंच चाहिए, नाउ कम्स टू कि आपको एक अच्छा एम्बियंस चाहिए गाड़ी में, एक अच्छा एटमोस्फेयर चाहिए, डेफिनेटली अंडरसीट विल गोइंग टू वर्क सुपर्ब. बट एक शो कार, एक शोकेस कार अपनी जो अगर बना रहे हैं, एक आपको थोड़ा एग्जैजरेट करना अपनी गाड़ी को, देन डेफिनेटली यू नीड अ प्रॉपर सबवूफर और अ एक्टिव सबवूफर व्हिच विल इंक्लूड योर एम्पलीफायर. बट अगर आप प्लान कर रहे हैं कि आपको एक एसक्यू सेटअप चाहिए एंड हेवी बेस पंच नहीं चाहिए, देन पायनियर कम्स इनटू द पिक्चर. सो इट्स अ सुपर्ब प्रोडक्ट मैंने करा. अगर प्राइस रेंज अगर सेगमेंट्स होंगे, सो 0 to 5,000 का सेगमेंट है. देयर इज अ ब्रांड पैनासाउंड. सो मैंने उनको लगाया, मैंने 4-5 कार्स में लगाया एंड आई कंक्लूडेड दैट वो उस बजट रेंज में, लाइक इट वाज 57-5800 रुपीज एंड इट वाज लाइक प्राइस रेंज में इट वाज वैल्यू फॉर मनी. बात करें अगर 10,000 बजट है आपका, देन पायनियर का प्राइस 9300 रुपीज है एंड इट वाज लाइक वैल्यू फॉर मनी डील फॉर मी. एंड जो भी आप प्लान करें, क्लास डी आपका सबवूफर है, क्लास डी इसमें एम्पलीफायर है. सो इफ यू कैन सी इधर लिखा हुआ है 160 वॉट मैक्सिमम इसकी पीक पावर है. एमआरपी की हम बात करें, एमआरपी 16,350 रुपीज. इसका जो सेलिंग प्राइस है 93 से 9,500 रुपीज के बीच में वेरी करता है. आई ऑल्सो एड अमेजॉन लिंक, अगर आपको अमेजॉन से मंगवाना है वहाँ पे 10,500-11,000 रुपए का है. सो इसमें अगर हम वायरिंग के अंदर बात करें, यू गेट अ वायरिंग किट. इसमें अगेन कपलर टू कपलर अटैचमेंट्स हैं. सो आपको इसमें वायरिंग किट की एक जरूरत पड़ेगी, या तो आरसी लीड्स आप लगा के डायरेक्ट प्लग एंड प्ले कर सकते हैं, या यू कैन चेंज द वायरिंग. जो इसमें डायरेक्ट थोड़ी लाइट वायरिंग है, यू नीड अ वायरिंग किट इसमें. सो नहीं तो ऑल्टरनेटिवली एक आरसी लीड से भी आपका काम हो सकता है. सो अगर हम इसको अनबॉक्स करें, सो थर्मोकोल्स, दिस इज योर ब्यूटिफुल अंडरसीट गाइस. इसकी जो बिल्ड है, इसका जो कर्व्स हैं बहुत ही अच्छे हैं गाइस. अगर हम देखें, सो हमारा इसमें जो है, जो हमारा ओवल सबवूफर आ जाता है, इसमें राउंड सबवूफर नहीं है. पायनियर की हमारी यहाँ पे बैजिंग आ गई. यहाँ पे गाइस हमारी इसका वॉल्यूम कंट्रोल गेन जो है मिनिमम मैक्सिमम हमारे पास ऑप्शन आ जाता है. इसमें आपका कपलर यही डायरेक्ट लगेगा एंड वी हैव द ऑप्शन फॉर पॉज एंड ऑप्शन फॉर द लाइट्स इसमें. सो काफ़ी ही अच्छा गाइस. ये एक बजट में, बजट तो नहीं कहेंगे, थोड़ा सा 10,000 स्पेंडिंग, इट्स नॉट, वी कैन कंक्लूड इट्स अ बजट. बट ये 10,000 की रेंज में एक अच्छा एक्टिव सबवूफर है. अगर थोड़ा कम बजट है तो वो पैनासोनिक भी एक अच्छा ऑप्शन है, बट उसका जो ड्रॉबैक ये है, थोड़ा सा ब्रांड नेम, पीपल डू नॉट ट्रस्ट और हैव अ फेथ इन दैट कि वो लगाए ना लगाए. बट येस, पायनियर की चीज कभी भी, मैं पायनियर एक्टिव सबवूफर यूज कर रहा हूँ, मैं पायनियर का हेड यूनिट यूज कर रहा हूँ. पायनियर मेरे को जो जिस प्राइस रेंज में ये चीज डिलीवर करते हैं, इट्स सुपर्ब. सो अंडरसीट एक अच्छा ऑप्शन है. सो अब मैं इसकी थोड़ी सी इंस्टॉलेशन, डेफिनेटली आज ये मेरे पास प्रोडक्ट आए हैं. मैंने पहले किसी का सुना, पहले लगा लिया. मेरे पास आज आए हैं रेडीली अवेलेबल प्रोडक्ट्स, काफी आ गए हैं इस लॉट में. सो अब ये हम आगे लगाएंगे. डेफिनेटली इनको लोगों ने ऑलरेडी ऑर्डर्ड है मेरे पास. सो ये हम लगाएंगे, इसका हम आउटपुट भी सुनाएंगे. सो गाइज अंडरस्टैंड, मैं आपको आज एनसीएस में इसका क्यों नहीं दिखाया, कि बिकॉज ये एक मिथ है कि आप वीडियो देख के आप आउटपुट का एक नहीं देख सकते. यू हैव टू गेट अ डेमो. मैं प्लान कर रहा हूं, मेरे पास सारी गाड़ियां हैं, मैं अपनी हर एक गाड़ी में डिफरेंट कंपोनेंट्स लगाने का प्लान कर रहा हूं. सो अभी इन्फिनिटी रेफरेंस है, सेकंड कार में कुछ, थर्ड में कुछ, फोर्थ में कुछ. सो वंस यू कम एंड मीट मी, आपको मैं सारे कंपोनेंट्स का एटलीस्ट डेमो दे पाऊं. दैट्स माई ओनली ऑब्जेक्टिव फॉर नाउ, कि अभी हम सारी अपनी गाड़ियों में डिफरेंट कंपोनेंट्स लगाएंगे. अंडरसीट भी मैं प्लान करूंगा अपनी गाड़ी में, बट नॉट फॉर नाउ. अगर किसी को डेमो देना होगा, डेफिनेटली हम डेमो भी देंगे. सो अब डेमो से ही यू कैन कंक्लूड, आप वीडियो से, क्योंकि किसी के पास एयरपॉड्स है, किसी के पास बोस के एयरफोन्स है, किसी के पास चाइनीज है एयरफोन्स फॉर 200 रुपीज वाले हैं.
सो आप वीडियो देख के आप कंक्लूड नहीं कर सकते कि किसकी बेस अच्छी आ रही है, क्योंकि अगर सिस्टम बेकार है, आपने एप्पल के ईयरफोन्स लगाए हुए हैं, डेफिनेटली आपको बेस पंच अच्छा लगेगा। वही किसी का सिस्टम अच्छा है, बट इफ यू आर यूजिंग अ नॉर्मल 400-500 रुपीज ईयरफोन्स, तो आप यू कैन नॉट कंक्लूड इट। सो इट टोटली डिपेंड अपॉन कि आप डेमो लीजिए, मेक योर माइंड, सुनिए उस आउटपुट को, अगर आपको अच्छा लगता है डेफिनेटली गो फॉर दैट आउटपुट, और कोशिश करिए वो सेम आउटपुट लगवाइए, रादर कोई और कहेगा नहीं इस एक चीज कुछ और लगा देंगे, वो एक मिसमैच हो जाएगा एंड यू वोंट गेट द आउटपुट। सो गाइस, इसी के साथ अंडरसीट ये बहुत अच्छा है, बिल्ड क्वालिटी अच्छी है, काफी एक रेट में काफी अच्छी चीज है। सो डेफिनेटली इट्स अ हेड्स अप फ्रॉम मी, और आप ले सकते हैं। इफ यू वांट टू ऑर्डर इट फ्रॉम मी, डेफिनेटली यू कैन लेट मी नो, मैं पूरे पैन इंडिया आपको मिल जाएगा। सो इसी के साथ गाइस, थैंक यू सो मच। अगर आपने यहाँ तक वीडियो देखी है गाइस, डू लाइक माय वीडियो, डू शेयर माय वीडियो एंड डू सब्सक्राइब टू माय चैनल। साइनिंग ऑफ, ऑटोमोबाइल गुरुजी।